Assalamu alaikum, this is Chaudhry Muhammad Osama and today we are going to discuss welding. So let's get started. Uh, the first thing that we are, this is basically the introduction that this is workshop technology and then we are going to be discussing welding. The first thing that we have to do is for the course outline of welding is that we will get some information about gas welding and then arc welding and then we have some introduction about soldering and brazing. Basically, first we will go through the definition of welding. Welding is a material joining process by heating them to a suitable temperature with or without the application of pressure or by the application of pressure alone and with or without the use of filler material. अब इससे हमें कुछ चीज़ें हम कर सकते हैं. If we dissect this definition we can understand few things. The first thing is that welding is basically a joining process. Okay, and the second thing is that we have to heat the material in order for them to join, and it can be done with or without pressure. The third thing is that we don't even have to heat it, we can do it just with the application of pressure alone. Okay, and the fourth thing is that we can do it with or without filler material. इनसे हमें ये चीज़ें पता चलती हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल दैट वेल्डिंग इज़ अ जॉइनिंग प्रोसेस एंड अगर हमें दो मटेरियल्स को ज्वाइन करना है तो वी विल हैव टू हीट देम विद और विदाउट द एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर और वी डोंट इवन हैव टू हीट इट. हमने सिर्फ अगर उन दो मटेरियल्स को ज्वाइन करना वी कैन अप्लाई द प्रेशर अलोन और वी कैन यूज़ द फिलर मटेरियल, वी कैन डू द वेल्डिंग विदाउट द use of filler material. Then there is welding is used for making permanent joint. This is important. पहले हम applications discuss करने थे, then I will come back to what permanent joint means. Basically there are a few applications of welding. It is used in the manufacturing of automobile bodies, structural works, boilers, general repair works, tanks, machine, aircraft, railways, furniture and shipbuilding. There are a lot more than this, but the important thing is that welding is basically used for making permanent joints. Now there are two kinds of joints. The first one is temporary and the second is permanent. टेम्प्रेरी जॉइंट्स वो जॉइंट्स होते हैं अगर आप किसी दो पार्ट्स को एक टेम्प्रेरी जॉइंट से जॉइन कर रहे हैं देन यू कैन ईजिली डिसअसेंबल देम. फॉर एग्जांपल अगर मैंने एक प्लेट को दूसरी प्लेट के साथ जॉइन किया विद द हेल्प ऑफ बोल्ट एंड अ नट, ठीक है, तो आई कैन जस्ट अनस्क्रू द नट एंड वो दो पार्ट्स जो है वो डिसअसेंबल हो जाएंगे. बट दैट इज़ नॉट द केस विद द वेल्डिंग. वेल्डिंग क्रिएट्स परमानेंट जॉइंट. सो इफ़ यू वांट टू डिसअसेंबल सम पार्ट और सम बॉडी जिसको हमने वेल्डिंग जॉइंट यानी परमानेंट जॉइंट से अटैच किया हुआ है, यू विल हैव टू अप्लाई सम फोर्स और यू विल हैव टू क्रैक इट ओपन. यू कैन नॉट सिंपली डिसअसेंबल इट. इसका एक लिमिटेशन भी है कि वेल्डिंग जॉइंट्स आर वेरी हार्ड टू डिसअसेंबल. सो बेसिकली जो जॉइंट्स हम वेल्डिंग से बना रहे थे दीज आर मेंट टू बी परमानेंट, not temporary. Like you don't want that this part to be disassembled in the near future. Okay, these are some more applications of welding. You can go through these by yourself. This is basically the two types of welding. First we will go through the definition and then I will dissect it for you. The first one is basically plastic welding or pressure welding. अब इसके नाम से suggest हो रहा है that it involves pressure. ठीक है. Let's go to the definition. The piece of metal to be joined are heated. Okay, हमें ये पता चल गया कि इसमें pressure भी involve हो रहा है और इसमें heat भी involve हो रही है. To a plastic state and then forced together by an external pressure. Okay, इसमें क्या हो रहा है कि for example दो parts हैं उनको हमने join करना है तो हम पहले इनको heat करते हैं to a plastic state. Plastic state क्या है? वो ऐसी state है जहाँ पे they can be easily made into any shape or they are in form of sand, या उस state में जहाँ पे उनके molecules जो हैं वो they are further away from each other and they can easily make new bonds. उसके बाद जब हम उनको हीट कर देते हैं देन वी अप्लाई फोर्स, एक्सटर्नल प्रेशर या फोर्स अप्लाई करते हैं और अब इनको आपस में ज्वाइन करते हैं. उसकी एक एग्जांपल दी हुई है रेजिस्टेंस वेल्डिंग की. रेजिस्टेंस वेल्डिंग में काफ़ी तरह की वेल्डिंग आ जाती है. स्पॉट वेल्डिंग आ जाती है, सीम वेल्डिंग आ जाती है, देयर इज प्रिकशन वेल्डिंग एंड देयर इज ऑल्सो दैट प्रोजेक्शन वेल्डिंग. देयर आर अ लॉट ऑफ projection welding आ जाती है. There are a lot of resistance welding. The one we will discussing in this lab will be spot welding. Anyways, moving on, this is the fusion welding or non-pressure welding. The second part is new fusion welding or non-pressure welding. अब इसमें हमें पता चल रहा है कि इसमें pressure involve नहीं है.
द मटेरियल एट जॉइंट इज हीटेड टू अ मोल्टन स्टेट, ओके, देन अगेन वी गेट कि इसके अंदर हमारी हीट यूज़ हो रही है एंड देन अलाउड टू सॉलिडिफाई, ओके। अब इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है कि इसमें भी प्लास्टिक स्टेट तक हीट किया जाता है ऑब्जेक्ट्स को, इसमें भी मोल्टन स्टेट तक ऑब्जेक्ट्स को हीट किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, इसके बाद इसमें एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई किया जाता है, इसमें सिर्फ उनको सॉलिडिफाई होने दिया जाता है। सॉलिडिफाई मतलब होता है कि व्हेन वी हीट देम टू अ मोल्टन स्टेट एंड दे आर अबाउट टू मेक न्यू बॉन्ड्स, देन वी विल लेट देम टू कूल डाउन एंड सॉलिडिफाई टू मेक अ बॉन्ड मोर स्ट्रेंथफुल, ठीक है ना। इसमें दो दो तरह की आ जाती है, गैस वेल्डिंग आ जाती है और एक आर्क वेल्डिंग आ जाती है। दिस विल प्रोबब्ली द मोस्ट फोकस्ड टाइप ऑफ वेल्डिंग इन दिस वेल इस इन दिस लैब। अच्छा, इसके बाद कुछ क्लासिफिकेशंस आ जाती हैं वेल्डिंग प्रोसेसेस की। देयर इज आर्क वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग, रेजिस्टेंस वेल्डिंग, थर्मिट वेल्डिंग। थर्मिट वेल्डिंग इज बेसिकली स्पेशलाइज्ड फॉर रेलवे ट्रैक्स। देन दिस इज सॉलिड स्टेट वेल्डिंग, न्यूअर वेल्डिंग एंड रिलेटेड प्रोसेसेस। गैस वेल्डिंग के अंदर हम सिर्फ ऑक्सी एसिटरीन वेल्डिंग को स्टडी कर रहे होंगे। रेजिस्टेंस वेल्डिंग के अंदर हम स्पॉट वेल्डिंग को डिस्कस कर रहे होंगे। एंड उसके बाद ये बाकी सारी जो कि वेल्डिंग्स हैं और प्रोसेसेस, दिस इज ऑल फॉर योर ओन information. If you want to learn more about the classifications of welding processes, you can go through all of these. Usha, then we will move to the arc welding. We will start with the general equipment of arc welding. The first equipment, which is very important, is basically a generator or a transformer. In our lab, we use transformer, and we all know that transformer जो है वो AC current produce करता है, that is alternating current, and generator जो है it produces direct current or DC current. The second thing is two cables. The third thing is electrode holder, electrode, protective shield, gloves, wire brush, chipping hammer, and goggles. Okay, goggles, gloves, and protective shield. These three things are for basically safety purposes. ब्रश जो होता है वो आपका फ्लक्स रिमूव करने के लिए होता है. चिपिंग हैमर इज़ टू प्रोवाइड अ गुड फिनिश. इलेक्ट्रोड इज़ बेसिकली हेल्ड इन इलेक्ट्रोड होल्डर एंड देयर आर टू केबल्स कमिंग आउट फ्रॉम द जनरेटर और ट्रांसफार्मर. एक केबल जो है वो आपके वर्क बेंच में अटैच हो रही होती है और दूसरी केबल जो है वो आपके इलेक्ट्रोड होल्डर के अंदर अटैच हो रही होती है जिसके अंदर आपका इलेक्ट्रोड होल्ड होता है. सो दिस इज़ बेसिकली व्हाट जनरेटर और ट्रांसफार्मर लुक्स लाइक. एंड उसमें से दो केबल्स रिमूव हो रही होती हैं. दिस इज़ अ प्रोटेक्टिव शील्ड, दिस इज़ ग्लव्स, and this is basically an electrode holder and this is a electrode. ये कुछ diagram है which explains the circuit of arc welding. Is what it actually does is it uses an electric arc to bring them together. Basically, this is the word coalesce. It means that when you have to bring two metals together, or you have to join two metals, you use an electric arc. So it constitutes as an electric arc welding. Electric arc welding is the most common method of welding materials. Electricity travels from electrode to base metal and to the ground. So basically it's like for example, this is generator or transformer. So your current passes from here to all the way to electrode holder and then electrode holder to electrode and then to the workpiece. And उसकी जो दूसरी केबल है जनरेटर की, it goes right from here to the workbench. So basically like I've told you कि इसमें से दो केबल्स मूव होती हैं. एक केबल जो है वो जाके टच हो रही है इलेक्ट्रोड होल्डर के साथ, उसके अंदर इलेक्ट्रोड है तो करंट जो पास हो रहा है वो इलेक्ट्रोड होल्डर में जा रहा है, उसके बाद वो इलेक्ट्रोड में जा रहा है एंड देन टू द वर्क पीस, और वर्क पीस से वो वर्क बेंच से होता हुआ ग्राउंड हो रहा है, ग्राउंड से होता हुआ वापस जनरेटर के ट्रांसफार्मर में हो रहा है. सो बेसिकली यू विल बी हेयर होल्डिंग दिस इलेक्ट्रोड होल्डर. सो आपका जो सर्किट है वो यहाँ से कनेक्ट होकर यहाँ पे जा रहा है और वर्क पीस पे आप ऑब्वियसली कोई ना कोई जॉइनिंग प्रोसेस जो है वो अप्लाई कर रहे होते हैं. Then there are some advantages and limitations to arc welding. Advantages ये हैं कि it's the most efficient way to join metals, afford lighter weight through better utilization of materials, joins all commercial metals and provides design flexibility. And this is an important one, that it provides the design flexibility. Design flexibility इसलिए important है whenever you are an engineer and when you always have to do some sort of design, you need a design flexibility. Arc welding आपको ये luxury provide करता है कि आपका जितना भी मर्जी complex design हो, if you want to provide some joining process या कोई आपने दो metals को join करना है in some sort of a complex design, तो arc welding जो है वो वहाँ पे applicable होती है. लिमिटेशंस इसलिए ये होती है कि इट्स मैनुअली अप्लाइड. लाइक आई हैव टोल्ड यू, आपको मैनुअली अप्लाई करना होता है, आपको लेबर चाहिए फॉर द एप्लीकेशन ऑफ आर्क वेल्डिंग. सो इफ़ यू आर वर्किंग इन इंडस्ट्री तो आपकी लेबर कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है. एंड देन यू यूजिंग इन आइदर जनरेटर और ट्रांसफार्मर, so you have a high energy and it can cause danger. Then there is no convenient for disassembly. Like I've told you, it creates permanent joints, so इसको disassemble करना इतना आसान नहीं होता. So it's also a limitation and defects are harder to detect at joints.
Then there is alternating current, that is from transformer, which we use in our lab. It is more efficient, आपकी power consumption भी कम होती है, आपकी cost of equipment भी कम होती है, but the temperature is very high, therefore it's not safe, and therefore you have to be very careful while doing welding. Not preferred for welding thin sections. Thin sections का मतलब है कि अगर कोई plate है और उसकी thickness थोड़ी है, like compared to the basic materials, तो you have to go for some other sort of welding machine. आप उसको ट्रांसफार्मर से नहीं कर सकते. Any terminal can be connected to work electrode. This is actually a big thing for this kind of machine या ट्रांसफार्मर के अंदर होता है alternating current. अल्टरनेटिंग करंट का एक पॉजिटिव पीक टेम्परेचर ऊपर होता है, एक नेगेटिव पीक टेम्परेचर होता है. सो इट डज नॉट मैटर कि आपका वर्क बेंच पे कौन सा इलेक्ट्रोड आपके, कौन सा टर्मिनल आपके वर्क बेंच पे अटैच है और कौन सा टर्मिनल आपके इलेक्ट्रोड पे अटैच है. लाइक आप पॉजिटिव टर्मिनल या नेगेटिव टर्मिनल में से कोई एक टर्मिनल इलेक्ट्रोड पे अटैच कर देते हैं और एक वर्क पीस पे अटैच कर देते हैं. सो बिकॉज इट डज नॉट मैटर, क्योंकि इसके अंदर जो होता है वो ऑल्टरनेटिंग करंट होता है. अब मूविंग ऑन टू जनरेटर. जनरेटर इज बेसिकली लेस एफिशिएंट. इट इज़ लेस एफिशिएंट, इसकी पावर कंजम्पशन भी ज़्यादा है, इसकी कॉस्ट इक्विपमेंट भी ज़्यादा है, बट इट इज़ रिलेटिवली एट लो वोल्टेज. सो बेसिकली ये थोड़ा सा सेफर ऑपरेशन होता है. ये थिन मेटल्स के लिए यूज़ होता है. इसमें अब ये इन्होंने डिसाइड कर लिया है या हमें रूल दिया हुआ है दैट द पॉजिटिव टर्मिनल हैज़ टू बी कनेक्टेड टू द वर्क पीस, और जो नेगेटिव टर्मिनल होगा वो आपके इलेक्ट्रोड के साथ अटैच होगा. बट दैट वाज नॉट द केस विद द ट्रांसफार्मर में आप कोई भी इलेक्ट्रोड किसी भी पार्ट के साथ अटैच कर सकते थे. इट इन्वॉल्व्स डायरेक्ट करंट इस तरह का होता है और अल्टरनेटिंग करंट इस तरह का होता है. बिकॉज इट्स अ डायरेक्ट करंट, सो इट्स इंपॉर्टेंट कि आपका पॉजिटिव टर्मिनल है वो वर्क पीस के साथ अटैच हो, और जो आपका नेगेटिव टर्मिनल है वो इलेक्ट्रोड के साथ अटैच हो. गैस वेल्डिंग. गैस वेल्डिंग में क्या होता है, वर्क पीस आर हीटेड ऑन ज्वाइनिंग सर्फेसिस विद द हॉट गैस एंड द फिलर मटेरियल इज जनरली यूज्ड. एक बात तो हमें पता चल गई कि इसमें एक हॉट गैस यूज़ हो रही है, which in our case is acetylene, and a filler material is used. I've already told you at the start कि हमें वेल्डिंग के अंदर फिलर मटेरियल भी यूज़ करना पड़ता है. सो बेसिकली जो फिलर मटेरियल गैस वेल्डिंग के अंदर, वी हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि वेल्डिंग के अंदर हम फिलर मटेरियल यूज़ कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते. इन गैस वेल्डिंग भी यूज़ द फिलर मटेरियल. ठीक है, एक परफेक्ट वेल्ड के लिए हमें क्या चाहिए होता है, हमें एक प्रॉपर साइज़ का फ्लेम चाहिए होता है, हमें एक फिलर मटेरियल चाहिए होता है, एंड द राइट मेथड ऑफ मूविंग टॉर्च. विद दीज थ्री थिंग्स एट इट्स परफेक्शन हमें एक परफेक्ट वेल्ड ऑब्टेन हो जाता है. द टेम्परेचर बेसिकली वी ऑब्टेन इज 3300 डिग्री सेल्सियस, एंड विद द मेटल इज फ्यूल्ड, ऑक्सीजन फ्रॉम द एटमॉस्फेयर एंड टॉर्च कंबाइंस विद द मोल्टन मेटल एंड फॉर्म ऑक्साइड्स, रिजल्ट्स इन डिफेक्टिव वेल्ड. अच्छा, दिस इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट दैट आपका, फॉर एग्जाम्पल ये टॉर्च है, अब इसमें से दो गैसेज आ रही हैं, एक ऑक्सीजन है और एक एसिटाइलिन है. ओके, अब ऑक्सीजन जो है दैट इज़ कमिंग आउट ऑफ योर टॉर्च, एंड ये एटमॉस्फेयर के अंदर भी प्रेजेंट है. तो जब ये ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगी तो दैट विल क्रिएट एन अबंडेंस ऑफ ऑक्सीजन, रिजल्टिंग इन फॉर्मिंग द ऑक्साइड्स. ऑक्साइड्स क्या कर रहे हैं कि आपके, फॉर एग्जांपल ये दो पार्ट्स हैं, ठीक है, इसके अंदर आपने एक बट जॉइंट लगाया हुआ है, तो इसके अंदर जो है ना वो गैप्स प्रोड्यूस कर देंगे इन द फॉर्म ऑफ डिफेक्ट्स. तो ऑक्सीजन जो है वो क्या, ऑक्साइड जो हैं वो आपके जो वो हैं वेल्ड है उसके अंदर डिफेक्ट्स प्रोड्यूस करेंगे. डिफेक्ट्स इज बेसिकली सम सॉर्ट ऑफ नेगेटिव इम्पैक्ट, या आपके वेल्ड की स्ट्रेंथ जो है ना उसको वीक कर रहे होते हैं. आपका वेल्ड जो है वो इतना स्ट्रेंथफुल नहीं होता. द फ्लेक्सेस आर एल्डेड टू द वेल्डेड मेटल टू रिमूव ऑक्साइड्स. बेसिकली जो फ्लेक्सेस हैं दैट आर यूज्ड टू रिमूव ऑक्साइड्स फ्रॉम द मेटल्स. फ्लक्सेस का काम ये होता है कि दीज आर यूज्ड के आपके जो ऑक्साइड्स हैं उनको रिमूव कर दिया जाए. जो कॉमन फ्लक्सेस हैं उसमें हम जो कॉमन फ्लक्सेस दैट आर मेड ऑफ सोडियम, पोटेशियम, लिथियम एंड बोरॉक्स, और दैट कैन बी यूज इन द फॉर्म ऑफ पेस्ट, पाउडर, लिक्विड और सॉलिड कोटिंग और अ गैस. वी यूज द सॉलिड कोटिंग इन आवर लैब. Okay, there's gas cylinders and regulators and basic equipment of gas welding, and there's pressure gauges, hoses, welding torch, check valve and non-return valve. अच्छा, इस पे हम वन बाय वन जाते हैं. सबसे पहले तो आ जाता है गैस सिलेंडर. हमारे पास गैस वेल्डिंग में दो सिलेंडर्स होते हैं, एक होता है ऑक्सीजन का और एक होता है एसिटाइलिन का. अब उस सिलेंडर्स के अंदर एक में ऑक्सीजन होगी ऑब्वियसली और एक में एसिटाइलिन होगी. उस सिलेंडर्स के अंदर इन गैसेस का जो प्रेशर है इट शुड बी 125 फॉर ऑक्सीजन एंड 116 फॉर एसिटाइलिन. अब इन सिलेंडर्स के आगे से इनके होजेस लगे हुए. होजेस इज बेसिकली पाइप्स, जो कि दिस इज अ फ्लेक्सिबल ट्यूब विच रिप्रेजेंट द होजेस. ठीक है, अब इन होजेस के आगे रेगुलेटर्स, इन सिलेंडर्स के आगे रेगुलेटर्स भी लगे होते हैं विच प्रोवाइड दी वर्किंग प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन. अच्छा, वर्किंग प्रेशर क्या है कि फॉर एग्जांपल आपकी ये टॉर्च है, इसके आगे लगी हुई
और ये भी इस टॉर्च के अंदर जा रहा है। तो एक टॉर्च के अंदर आपका ऑक्सीजन भी निकल रहा है और एसिटाइलिन भी निकल रहा है, दोनों का मिक्सचर निकल रहा है। तो इनके फ्लेम क्रिएट करते हैं। द टाइप ऑफ फ्लेम जो है वो इनकी क्वांटिटी पे डिपेंड करता है, विच आई विल गेट टू इट लेटर। अच्छा, द थिंग इज कि जो वर्किंग प्रेशर ऑक्सीजन का है दैट इज दिस, एंड द एसिटाइलिन का जो वर्किंग प्रेशर है विच दैट इज 0.15। तो अब जो गैस के अंदर जो सिलेंडर के अंदर इनके प्रेशर्स हैं वो ये है, और जो वर्किंग प्रेशर्स हैं दैट आर डिफरेंट। अब वर्किंग प्रेशर्स चेंज कैसे होते हैं? विद द हेल्प ऑफ रेगुलेटर्स। एंड ऑल्सो वर्किंग प्रेशर जो है ये कॉन्स्टेंट ही रहते हैं, डिपेंड्स अपॉन द थिकनेस ऑफ द मटीरियल्स दैट यू आर वेल्डिंग। जितनी भी आपकी वेल्डिंग की थिकनेस वेरी करती रहेगी, इसी तरह आपके वर्किंग प्रेशर्स भी वेरी करते रहेंगे। प्रेशर गेजेस क्या होते हैं? बेसिकली वो गेजेस होते हैं, उसके ऊपर एक नीडल लगी होती है, उससे आपको प्रेशर पता चल रहा होता है, सिलेंडर के अंदर का प्रेशर भी पता चल रहा होता है और वर्किंग प्रेशर भी पता चल रहा है। होजेस में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, वेल्डिंग टॉर्च ये होती है जहाँ से फ्लेम निकल रहा होता है। एंड देन देयर आर चेक वाल्व एंड नॉन रिटर्न वाल्व। बेसिकली चेक वाल्व इज यूज्ड टू प्रिवेंट द बैक फ्लो ऑफ द गैसेज एंड अलाउ इट टू फ्लो इट ओनली वन डायरेक्शन। जो आपका बैक फ्लो होता है गैसेज का, उसको रिमूव करने के लिए आप चेक वाल्व या नॉन रिटर्न वाल्व लगाते हैं। उससे ये एक तरह से सेफ्टी पर्पसेज से होता है, सो इट कैन नॉट कॉज एनी डैमेज टू योर इक्विपमेंट। This is basically just a diagram of your equipment. You can go through this yourself. इसमें सारे indications जो मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ, यहाँ पे सारा indicate हुआ है। Okay. Oxyacetylene welding, this is the oldest of all welding processes, and oxyacetylene weld is produced by heating a flame obtained from the combustion of oxygen and acetylene. हम दो गैसेस यूज़ कर रहे होते हैं, इसमें एक ऑक्सीजन यूज़ कर रहे होते हैं और एक एसिटाइलिन यूज़ कर रहे होते हैं। हमें तीन फ्लेम्स मिल रहे होते हैं, एक रिड्यूसिंग होता है, एक न्यूट्रल होता है और एक ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम होता है। अच्छा, अब न्यूट्रल फ्लेम में क्या होता है? इसमें इक्वल प्रोपोर्शंस ऑफ ऑक्सीजन एंड एसिटाइलिन इज मोस्ट वाइडली यूज्ड। और न्यूट्रल फ्लेम जो है बेसिकली ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला फ्लेम है, और इसमें इक्वल प्रोपोर्शंस ऑफ ऑक्सीजन एंड एसिटाइलिन यूज़ होते हैं। द इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट जिसमें प्रोपोर्शन की बात हो रही है, विच मीन्स क्वांटिटी। I'm not talking about pressure or temperature here, I'm talking about the quantity. Like for example, अगर 50% oxygen है, then there should be 50% of acetylene as well. अगर मैं 60% ऑक्सीजन ले आऊँ और 40% acetylene हो, then it becomes oxidizing flame. Oxidizing flame. इसी तरह अगर मैं एसिटाइलिन को 60% ले आऊँ और 40% ऑक्सीजन कर दूँ, इट्स जस्ट एन एग्जांपल, इट डज नॉट मीन कि ये जो परसेंटेजेस हैं ये फिक्स्ड होती हैं। ये सिर्फ ये इंडिकेट कर रही हैं कि अगर ऑक्सीजन ज़्यादा होगा और एसिटाइलिन कम होगी तो आपका फ्लेम क्या होगा? ऑक्सीडाइजिंग। और अगर एसिटाइलिन ज़्यादा होगी और ऑक्सीजन कम होगा तो आपका फ्लेम क्या होगा? कार्बराइजिंग या रिड्यूसिंग। ठीक है, और अगर इन दोनों की क्वांटिटी और प्रोपोर्शन इक्वल होंगे देन इट विल बी न्यूट्रल फ्लेम। ओके, यहाँ पे भी बात कर लेते हैं दैट रिड्यूसिंग फ्लेम हैज एन एक्सेस ऑफ एसिटाइलिन, लाइक आई हैव टोल्ड यू कि अगर आपका एसिटाइलिन ज़्यादा होगा तो आपका क्या होगा? कार्बराइजिंग फ्लेम होगा। कार्बराइजिंग फ्लेम को हम रिड्यूसिंग फ्लेम भी कहते हैं। इट इज़ यूज इन वेल्डिंग निकल एंड सर्टन अलॉय स्टील्स एंड नॉन फेरस मेटल्स। नॉन फेरस मेटल्स विच इंक्लूड वेरी फ्यू abundance ऑफ आयरन और नो आयरन। ठीक है, द अनऑक्सीडाइजिंग फ्लेम होता है जिसमें एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन होता है, लाइक आई ऑलरेडी टोल्ड यू। लाइक फॉर एग्जांपल, अगर हम आपके एसिटाइलिन से ऑक्सीजन ज़्यादा है देन इट्स एन oxidizing flame. It is used for welding brass and bronze. And oxyacetylene welding has been replaced in many applications by arc welding. Now अब हम एक एक फ्लेम की nomenclature डिस्कस करेंगे और उनके टेम्परेचर डिस्कस करेंगे and how they look like. Okay, so first one we'll start with the neutral flame. Neutral flame we have already discussed. इसमें ऑक्सीजन एंड एसिटाइलिन की जो proportion है that is equal. और इसमें क्या होता है? इट्स गिव अ ब्राइट विटिश कोन सराउंडेड बाय ट्रांसपेरेंट ब्लू एनवेलप इज कॉल्ड न्यूट्रल फ्लेम। इसके बाद हमें पता चल जाता है कि इसमें एक तो इंटरनल कोन हमें मिलती है और एक हमें आउटर एनवेलप मिलता है। इंटरनल कोन का जो टेम्परेचर है दैट इज़ फ्रॉम 3040 टू 3300 डिग्री सेल्सियस तक, और आउटर एनवेलप का जो हमारा टेम्परेचर है वो अगर कोन के आउटर एनवेलप का टेम्परेचर जो है वो वेरी करता है। जितना कोन के करीब होगा उतना आउटर एनवेलप का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, जैसे जैसे वो दूर जाता रहेगा तो उसका टेम्परेचर भी डिक्रीज होता रहेगा। नियर टू द कोन उसका टेम्परेचर है 2100 डिग्री सेल्सियस और 3800 डिग्री फ़ारेनहाइट, और जैसे जैसे इस कोन से दूर जाता रहेगा तो हमारा जो टेम्परेचर है वो 1260 यानी 2100 से 1260 तक ड्रॉप हो गया और 2300 डिग्री फ़ारेनहाइट तक ड्रॉप हो गया। लेकिन इट्स हैज़ अ बैलेंस ऑफ फ्यूल गैस एंड ऑक्सीजन। फ्यूल गैस यहाँ पे बेसिकली एसिटाइलिन की बात की जा रही है और इसका एक उन्होंने एवरेज टेम्परेचर बता दिया विच इज़ 3200 डिग्री सेल्सियस।
Moving to carbonizing flame, the name indicates that moving to oxidizing flame, the name indicates that oxidizing से क्या पता चल रहा है हमें कि इसके अंदर क्या है, abundance of ऑक्सीजन है। ठीक है, इसमें हमारे पास क्या है कि ये एक इनर कोन है और इसमें हमारे पास ये आउटर इन्वेलप है विच इज स्मॉल एंड नैरो। इनर कोन जो है दैट इज पॉइंटेड और जो आउटर इन्वेलप है वो स्मॉल और नैरो हो गया है। मोर ऑक्सीजन इज एडेड, द कोन बिकम्स डार्कर एंड पॉइंटेड बट द इन्वेलप बिकम्स शॉर्टर एंड मोर फियर्स, इज कॉल्ड ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम एंड हैज द हाईएस्ट टेम्परेचर अबाउट 3400 डिग्री सेल्सियस तक। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम हैज एन एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन इज यूज्ड फॉर वेल्डिंग ब्रास एंड ब्रोंज एंड यूज्ड फॉर वेल्डिंग ब्रास एंड ब्रेजिंग ऑपरेशन। देन देर इज कार्बराइजिंग फ्लेम, इसको हम रिड्यूसिंग फ्लेम भी कहते हैं, इट्स द सेम थिंग। इसमें बेसिकली क्या होता है, इसमें सबसे तीन फ्लेम्स में सबसे जो यूनिक है दैट इज़ दिस, बिकॉज इसमें आपके पास एसिटाइलिन की अबंडेंस होती है, ऑक्सीजन आपके पास कम प्रोपोर्शन पे होता है, और जब एसिटाइलिन की अबंडेंस होती है देन यू हैव दिस फेदर अराउंड योर इनर कोन। ठीक है, ऑक्सीजन इज टर्न्ड ऑन, फ्लेम इमीडिएटली चेंजेस इनटू अ लॉन्ग वाइट इनर एरिया फेदर सराउंडेड बाय अ ट्रांसपेरेंट ब्लू एनवेलप कॉल्ड कार्बराइजिंग फ्लेम। ये जो आपका इनर एरिया है इसके इर्द गिर्द आपके पास एक फेदर सा बन जाता है, उस फेदर के इर्द गिर्द आपके पास एक ब्लू एनवेलप बन जाता है। दिस फेदर इज प्योरली ऑफ एसिटाइलिन, क्योंकि एसिटाइलिन अबंडेंस में होता है इसलिए ये फेदर फॉर्म होता है। A reducing flame has an excess acetylene is used for welding nickel and certain alloy steels and non-ferrous metals. Non-ferrous metals I have already told you which has absolutely no iron material. Okay. अच्छा, मूविंग ऑन टू जॉइंट्स, हमारे पास ये बेसिक 5 तरह के वेल्डिंग जॉइंट्स होते हैं। सबसे पहले हमारे पास बट जॉइंट है, देन वी हैव कॉर्नर जॉइंट, देन वी हैव टी जॉइंट, देन वी हैव लैप जॉइंट एंड देन वी हैव एज जॉइंट। अगर हमारे पास एक प्लेट इस तरह की है और एक प्लेट इस तरह की है और हमने इन दोनों को आपस में ज्वाइन करना है देन वी हैव अ बट जॉइंट। और अगर हमारा वेल्ड इस तरह फॉर्म हो रहा है एट कॉर्नर ऑफ टू प्लेट्स देन वी हैव अ कॉर्नर जॉइंट। और अगर एक प्लेट हमारे पास यूँ है और एक प्लेट इन द फॉर्म ऑफ टी अगर हम यहाँ पे वेल्ड करें देन वी हैव अ टी जॉइंट। और अगर एक प्लेट हमारे पास इस तरह है और दूसरी प्लेट इस तरह है और हमने यहाँ पे वेल्ड किया है, उसके लैब पे वेल्ड किया है, तो बेसिकली इट्स अ लैब जॉइंट एंड देन दिस अगर हम इसको यहाँ पे वेल्ड कर रहे हैं देन इट्स अ एज जॉइंट। ठीक है, नाउ मूविंग ऑन टू सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग, दिस विल बी प्रॉब्ली द एंड ऑफ आवर लेक्चर। यहाँ पे मैं आपको सोल्डरिंग और ब्रेजिंग के बेसिक स्टेप्स बताता हूँ और इनको बताता हूँ इनमें इनका आपस में क्या डिफरेंस है। After that then we will only be discussing gas cutting or and gas cutting, and then we will be discussing the nomenclature of butt joint. Okay, soldering से start करते हैं। soldering is also known as soft solders. दैट इज़ इंपॉर्टेंट बिकॉज ब्रेजिंग को हम सॉफ्ट सोल्डर्स नहीं कहते। सो सोल्डरिंग जो है दैट इज़ सॉफ्ट सोल्डर्स, इट्स बेसिकली अ थर्मल प्रोसेस। इससे हमें पता चल गया कि यहाँ पे हीट यूज़ हो रही है। ठीक है, इट्स ऑल्सो जॉइनिंग प्रोसेस। ठीक है ना, बाय विच मटीरियल जॉइंट्स आर प्रोड्यूस। ठीक है ना, लाइक मटीरियल को ज्वाइन करना है तो इट्स अ मटीरियल जॉइंट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं इन मेटेलिक मटीरियल्स विद द हेल्प ऑफ another liquefied metal solder whose melting point is lower than the materials being joined. The solder wets the base metal without melting it. अब इसमें ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें एक चीज़ आ जाती है आपके पास सोल्डर एंड देन यू हैव टू बेस मेटल्स एंड देन देयर इज अ थिंग कॉल्ड मेल्टिंग पॉइंट। द इम्पॉर्टेंट थिंग इज उन्होंने कहा हुआ है कि जो सोल्डर का मेल्टिंग पॉइंट है दैट इज लेस देन द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ दीज बेस मेटल्स। मैं एग्जांपल ले लेता हूँ कि मेरे पास एक बेस मेटल ये है, एक बेस मेटल ये है एंड दिस इज माय सोल्डर। ठीक है, मेरे पास जो सोल्डर है उसका मेल्टिंग पॉइंट फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली 50 डिग्री सेल्सियस है और ये बेस मेटल्स है, इन दोनों का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 100 डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, मैंने अपना टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ कर दिया अप टू 60 डिग्री सेल्सियस तक। जब मैं अपना टेम्परेचर 60 डिग्री सेल्सियस पे ला के लेके आऊँगा तो ये जो मेरा सोल्डर मटेरियल है ये इसका मेल्टिंग पॉइंट क्योंकि ब्रीच हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये लिक्विफाइड फॉर्म में आ जाएगा। और जो क्योंकि मेरा जो टेम्परेचर है वो अभी भी 100 डिग्री से कम है इसलिए जो मेरे जो बेस मेटल है दैट दे विल नॉट चेंज देयर शेप। ठीक है ना, उसकी बेसिस पे जो मेरा सोल्डर है वो आराम से इन दो इस गैप के अंदर फ्लो कर सकता है और जॉइंट क्रिएट कर सकता है। ठीक है ना, लेकिन फॉर एग्जांपल अगर मैं जो मेरा सोल्डरिंग मटेरियल है उसको मैं ऐसा चूज़ कर लेता हूँ जिसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो 105 है। ठीक है ना, ग्रेटर देन द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ माय बेस मेटल। अब मुझे इसको मेल्ट करने के लिए कौन सा कितना टेम्परेचर मिनिमम लेना पड़ेगा, 105 लेना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैंने टेम्परेचर रीच कर लिया 106। ठीक है, 106 पे मेरे पास मेरा सोल्डर मटेरियल जो है वो मेल्ट हो गया, वो इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड आ गया। लेकिन क्या हुआ क्योंकि 100 जो डिग्री सेल्सियस है वो भी ब्रीच हो गया तो जो मेरे बेस मेटल्स थे वो भी लिक्विफाइड फॉर्म में आ गए। क्योंकि इन दो मेटल्स को मैंने आपस में ज्वाइन करना था तो दे हैव टू रिटेन देयर शेप, लेकिन क्योंकि मैंने सोल्डर मटेरियल ऐसा यूज़ किया जिसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो मेरे बेस मेटल से ज़्यादा है, सो माय होल ऑपरेशन फॉर ज्वाइनिंग दीज टू मटेरियल्स विल
फेल। इसलिए यहाँ पे लिखा गया है दैट द लिक्विफाइड मटेरियल जो कि आपका सोल्डर है उसका मेल्टिंग पॉइंट हमेशा आपके जो बेस मेटल्स हैं उनसे कम होते हैं, क्योंकि उसने जो है वो वहाँ पे फ्लो होकर उस गैप को फिल करना होता है और दो बेस मेटल्स को आपस में ज्वाइन करना होता है। इट्स अ लो टेम्परेचर ज्वाइनिंग प्रोसेस एंड इट्स परफॉर्म बिलो दी 840 डिग्री फ़ारेनहाइट। इट्स इंपॉर्टेंट क्योंकि ये ब्रेजिंग में और इसमें एक डिफरेंस है दैट ब्रेजिंग इज बेसिकली डन एट दी 840 ग्रेटर देन 840 डिग्री फ़ारेनहाइट, और सोल्डरिंग इज़ यूज्ड फॉर सीलिंग एंड ऑटोमोटिव रेडिएटर्स और टिन कैंस। ये बेसिकली वहाँ पे यूज़ होता है जहाँ पे आपको काफ़ी छोटे जॉइंट्स लगाने होते हैं या काफ़ी थिन सेक्शंस पे जॉइंट्स लगाने होते हैं। इट इज़ बेसिकली यूज्ड फॉर इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस, थर्मली सेंसिटिव कंपोनेंट्स और डिसिमिलर मेटल्स। ठीक है। सोल्डरिंग a lower melting point alloy, in soldering a lower melting point alloy is introduced। ये basically they are talking about a solder, and ये इसका low melting point क्यों होता है we have already discussed, is introduced into a controlled gap between the metal surfaces to be joined। ठीक है, वो ये बताना चाह रहे हैं कि दो मेटल सर्फेसिस हैं, इनके दरमियान ये कंट्रोल्ड गैप है, यहाँ पे एक सोल्डर मटेरियल जो है वो इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम है। ठीक है, there is a little difference between the principle of soldering and brazing, except that if the alloy used has a melting point lower than 840 डिग्री फ़ारेनहाइट the technique is known as soldering। यही बात की जा रही है कि अगर उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 8 डिग्री फ़ारेनहाइट 840 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम है then the process is known as सोल्डरिंग। सोल्डरिंग का डिसएडवांटेज ये है कि इसकी जो स्ट्रेंथ है वो ब्रेजिंग जितनी नहीं होती। स्ट्रेंथ के मामले में अगर सबसे ज़्यादा आप स्ट्रेंथ देखें तो आर्क वेल्डिंग की सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है, जो जॉइंट आप आर्क वेल्डिंग से बनाते हो वो सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथफुल होता है। देन देयर इज़ गैस वेल्डिंग joint, then there is basically brazing joint, and in the last part आपके पास जो joint की ये जो classification है with the respect of strength है of joints, तो जो last आपके पास part आता है that is soldering। ठीक है ना, the surface must be cleaned or otherwise prepared for the solder is applied, flux protects the clean surfaces and assists the flow of the liquid alloy। Now we move to brazing। Brazing क्या है? It is compared at the temperatures above 840 डिग्री सेल्सियस for डिग्री फ़ारेनहाइट। We have already discussed that। अब उसको देखिए, सोल्डरिंग को हम कह रहे थे सॉफ्ट सोल्डर्स, दिस इज हार्ड सोल्डर्स। तो दिस probability के I can ask you difference between soft solder and hard solders, and I could be talking about soldering and brazing and you could not know, so you have to make sure कि आपको इनके नाम आते हो। ठीक है ना, it generally affords a strength comparable to those metals which it joins। It's low temperature in that it is done below the melting point of the base material। It is achieved by diffusion without fusion melting of the base। It's the same process। इसमें भी जो आपका मटेरियल यूज़ हो रहा होता है उसकी, या जो सोल्डर यूज़ हो रहा होता है, जो फिलर मटेरियल यूज़ हो रहा होता है, इसको हम ब्रास या सोल्डर दोनों कह देते हैं, उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो आपके बेस मेटल से कम होता है, सो इट कैन बी मेल्टेड एंड कैन बी फ्लोन इनटू द गैप। इसके एडवांटेजेस में ये है कि डिसिमिलर मेटल्स दैट कैन नॉट बी वेल्डेड कैन बी जॉइंड बाय ब्रेजिंग। अच्छा, अब कैन नॉट बी वेल्डेड में एक टर्म आ जाती है वेल्डेबिलिटी। ठीक है, लाइक द नेम सजेस्ट इट इज़ द एबिलिटी ऑफ अ मटीरियल टू बी वेल्डेड। ठीक है ना, एक मटीरियल की एक प्रॉपर्टी है, किसी भी मटीरियल की एक प्रॉपर्टी है जिसको हम वेल्डेबिलिटी कहते हैं। उससे ये है कि अगर आपके मटेरियल की वेल्डेबिलिटी ज़्यादा होगी इसका मतलब है कि उसके वो आराम से वेल्ड किया जा सकता है, और अगर उसकी वेल्डेबिलिटी कम होगी इसका मतलब है उसको वेल्ड करना डिफ़िकल्ट है। इसलिए जिन मटेरियल्स का खास तौर पे जो डिसिमिलर मेटल्स होते हैं उनकी उनकी वेल्डेबिलिटी जिनकी कम होती है उनको वेल्ड करना मुश्किल होता है, तो उनकी स्ट्रेंथ जो वेल्ड से क्रिएट की जाती है दैट इज़ मच लोअर टू व्हाट वी कैन अचीव बाय ब्रेजिंग। तो उस तरह के मटेरियल्स को, उस तरह के मेटल्स को ज्वाइन करने के लिए हम ब्रेजिंग यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी थिन मेटल्स को भी हम ब्रेजिंग से ज्वाइन करते हैं। मेटल्स विद अ डिफरेंट थिकनेस कैन बी ज्वाइंट easily in brazing। Thermal stresses cannot be produced in the workpiece and there is no distortion during this process। carbide tips are braced on the steel tool holders। इट्स एन इम्पॉर्टेंट स्टेप, क्योंकि व्हेन आई वाज टीचिंग लेथ मशीन तो मैंने आपको बताया था कि जो आपके पास टूल्स होते हैं, खासतौर पे कटिंग टूल्स होते हैं, वो आपके पास नीचे स्टील के होते हैं और ऊपर आपके पास जो टिप्स होती हैं दैट आर मेड ऑफ कार्बाइड। तो कार्बाइड और स्टील टूल्स को जब आप आपस में ज्वाइन करते हैं तो दिस प्रोसेस इज आल्सो नोन एज ब्रेजिंग। अब ये ब्रेजिंग क्यों है? क्योंकि कार्बाइड और स्टील जो है दैट आर डिफरेंट मटेरियल्स या डिसिमिलर मेटल्स, तो इनको आप जो ज्वाइन करते हैं टू मेक अ टूल फॉर कटिंग दैट इज यूज्ड बाय that is made by the process known as brazing। This is also an advantage for brazing। डिसएडवांटेजेस में ये आ जाते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ वेल्डिंग से कम होती है। आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि इनकी स्ट्रेंथ कैसे वेरी करती है। कॉस्ट इसकी ज़्यादा होती है एंड इट इज़ यूज्ड फॉर थिन मेटल सेक्शन। इट्स अ डिसएडवांटेज इन दिस सेंस क्योंकि जो मेटल सेक्शंस होते हैं वो काफ़ी थिन होते हैं, तो उनको जो ज्वाइन करने में हम सिर्फ ब्रेजिंग यूज़ कर सकते हैं।
The process of soldering takes place in 3 stages. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेज है दैट इज वेटिंग, द सेकंड स्टेज इज फ्लोइंग एंड द थर्ड स्टेज इज बॉन्डिंग. द वन हम स्टार्ट करते हैं वेटिंग से. वेटिंग जो फर्स्ट प्रोसेस है, आई एम गोना टेल यू व्हाट दिस मींस एंड देन आई एम गोना रीड इट आउट. द फर्स्ट प्रोसेस इज वेटिंग. बेसिकली इसमें क्या होता है कि आप अपने सोल्डर मटेरियल को हीट कर रहे होते हो, उसको एक मोल्टन स्टेट में लेके जा रहे होते हो और उसको वेट कर रहे होते हो. ठीक है. द सेकंड स्टेप इज बेसिकली फ्लोइंग. फ्लोइंग में क्या होता है कि आपके पास जो दो मटेरियल्स हैं जिसके अंदर एक गैप है, आप उसके अंदर अपने सोल्डर मटेरियल को फ्लो करवाते हो और वो पूरे गैप को फिल कर लेता है. एंड द थर्ड स्टेप इज बॉन्डिंग. बॉन्डिंग में क्या होता है? बॉन्डिंग में ये होता है कि आप उस मटेरियल को सॉलिडिफाई होने देते हो, कूल डाउन होने देते हो. जब वो कूल डाउन होता है तो वो आप जो दो आपस में जिन मटेरियल्स के साथ ज्वाइन हुआ होता है उन दोनों के साथ बॉन्ड्स क्रिएट कर देता है एंड दैट प्रोसेस इज नोन एज बॉन्डिंग. Here, this lecture ends, but we have another lecture that includes some of the things that this lecture lacks. तो अब हम मूव करते हैं बट जॉइंट के नॉमेनक्लेचर के ऊपर. बट जॉइंट के नॉमेनक्लेचर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि फॉर एग्जांपल मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होता है. ये बट जॉइंट है. एक प्लेट के अंदर आपने दो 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 प्लेट्स के दरमियान आपने एक जॉइंट क्रिएट किया. बेसिकली एक बट जॉइंट क्रिएट किया. बट जॉइंट का अगर आपने क्रॉस सेक्शनल एरिया लिया दैट इज़ इन द फॉर्म ऑफ दिस पिक्चर. ठीक है ना. मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि फॉर एग्जांपल एक ये प्लेट है और एक ये प्लेट है. ठीक है. आपने इन दोनों के ऊपर इन दोनों को ज्वाइन किया इन द फॉर्म ऑफ बट जॉइंट और आपने इसका क्रॉस सेक्शन एरिया लिया. आपने इसको यहाँ से कट किया और आपके पास इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया आ गया. फॉर एग्जांपल आप जो ये व्यू, ये जो पिक्चर है ये इस एंगल से आई भी है. दिस इज़ बेसिकली अ फ्रंट व्यू. तीन तरह के व्यूज़ होते हैं. एक साइड व्यू होता है, एक टॉप व्यू होता है और एक फ्रंट व्यू होता है. ये जो व्यू है जो आपको ये पिक्चर नज़र आ रही है ये दैट इज़ टॉप व्यू. यहाँ से अगर आप देखोगे तो आपके पास लेफ्ट हैंड साइड व्यू आ जाएगा और दिस इज़ योर फ्रंट व्यू. तो अगर मैं यहाँ से इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया लेता हूँ फ्रंट व्यू से तो मेरे पास ये पिक्चर डेवलप होती है. इस पिक्चर में ये क्या है? एक बेस मेटल है, ये क्या है? दूसरा बेस मेटल है और उसके दरमियान मैंने एक वेल्ड फॉर्म किया हुआ है. उस वेल्ड में सबसे पहले पार्ट तो मेरे पास ये जो बेस मेटल से ऊपर है दैट इज़ नोन एज वेल्ड फेस. वेल्ड फेस मुझे मेरे टॉप व्यू में जो पार्ट ये जो यहाँ पे मैंने आपको वेल्ड फेस में शो किया हुआ है या वेल्ड शो किया हुआ है दैट इज़ नोन एज वेल्ड फेस. जैसे जैसे मैं यहाँ पे इसके उस पर आने लग देता हूँ, फ्रंट व्यू पे आने लग देता हूँ, तो फ्रंट व्यू में मैं देख रहा हूँ कि मेरा जो वेल्ड है वो शुरू में नैरो होता है और ऊपर जाते जाते मेरा वेल्ड जो है वो उसका जो साइज़ है वो इंक्रीज होता रहता है. तो एट सम एंगल ये जो साइज़ है ये किसी एंगल पे इंक्रीज हो रहा है. तो ये पूरे के पूरे वेल्ड का जो एंगल है दैट इज़ नोन एज ग्रूव एंगल और इंक्लूडेड एंगल. इसी एंगल के दरमियान अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ और इसका इसका जो एंगल है वो किसी भी एक साइड से चेक करता हूँ दैट इज़ बेवल एंगल. परपेंडिकुलर इज़ बेसिकली 90 एंगल. ठीक है ना. लाइक अब मैंने इसके साथ अगर मैं एंगल लूँगा दैट इज़ नोन एज परपेंडिकुलर ऑफ दिस साइड. तो क्योंकि ये जो है ये 90 एंगल फॉर्म कर रहा है तो अगर मैं यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ और उसका इस साइड के साथ एंगल लेता हूँ दैट इज़ बेवल एंगल. अच्छा, वेल्ड फेस जो हमारा टॉप व्यू पे था, टॉप व्यू के बाद जितना भी सारा हमारा वेल्ड हमें फ्रंट व्यू पे नजर आ रहा है विच इज़ दैट इज़ नोन एज फ्यूजन जोन. ठीक है ना. बेस मेटल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ और अब मैंने आपको बताया था कि हमारा जो मटेरियल है ये जो हमारा वेल्ड है वो नीचे से नैरो होता है बिकॉज उसकी जो रूट्स हैं वो नैरो होती हैं. तो इस परपेंडिकुलर को और इस लाइन को अगर मैं एक्सटेंड करूँ तो मेरे पास ये रूट ओपनिंग आ रही है. ठीक है. तो ये जो रूट ओपनिंग है बेसिकली यहाँ से हमारा वेल्ड स्टार्ट हो रहा है तो इसको रूट ओपनिंग कहते हैं. और क्योंकि फ्रंट व्यू पे इसका फेस आ जाता है यहाँ पे फिलहाल कोई एंगल नहीं है. इसके बाद किसी एंगल पे वो इंक्रीज करता है तो यहाँ तक मुझे कोई एंगल नहीं मिलता. दिस इज नोन एज रूट फेस. ठीक है ना. यहाँ पे ये वेल्ड फेस होता है ऑन टॉप एंगल एंड दिस इज नोन एज रूट फेस. तो ये बेसिकली एक बट जॉइंट का नॉमेनक्लेचर है कि अगर आप उसको वो करेंगे क्रॉस सेक्शन एरिया उसका लेंगे तो आपको इस तरह का एक बट जॉइंट का नॉमेनक्लेचर मिलेगा. नाउ मूविंग ऑन टू द लास्ट थिंग दैट इज बेसिकली ऑक्सीजन कटिंग और गैस कटिंग. ठीक है. इसको ऑक्सीजन कटिंग क्यों कहते हैं वो भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स मूव टू इट्स डेफिनेशन. और that is gas cutting is basically ferrous metal is heated into a hot red condition and jet of pure oxygen is projected onto the surface which rapidly oxidizes. अच्छा, अब इसमें हमें क्या पता चल रहा है कि एक फेरस मेटल है वो उसको हमने हीट किया पहले. ठीक है. जब तक वो रेड हॉट कंडीशन में नहीं आ जाता और उसके बाद हमने ऑक्सीजन को प्रोजेक्ट कर दिया और वो फ़ौरन से उसके अंदर ऑक्साइड्स क्रिएट हो गए. मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया था कि जो ऑक्साइड्स क्रिएट होते हैं वो वेल्ड के अंदर क्रिएट होते हैं. वो एज अ डिफेक्ट क्रिएट हो रहे होते हैं क्योंकि ऑक्साइड्स की वजह से हमारे वेल्ड के अंदर डिफेक्ट्स क्रिएट हो रहे हैं. वहाँ पे ये एक नेगेटिव पॉइंट था लेकिन क्योंकि यहाँ पे हमने कटिंग करनी है
कटिंग, दिस इज़ नॉट अ जॉइनिंग प्रोसेस, दिस इज़ द कटिंग प्रोसेस, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने कटिंग करनी है, तो यहाँ पे हमारा डिफेक्ट्स जो है दैट इज़ कंसिडर एज अ पॉजिटिव पॉइंट। तो यहाँ पे अगर मैं ऑक्सीजन को वो करूँगा, थ्रो करूँगा, तो जो मेरी एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन है वो उसके साथ रिएक्ट करेंगे, ऑक्साइड्स बनाएगी, और वो ऑक्साइड्स जो है वो इस मेटल के अंदर डिफेक्ट्स क्रिएट करेंगे या क्रैक्स क्रिएट करेंगे। और जिस तरह मैं आपके अपना जेट जो है वो इंक्रीज़ करता रहूँगा, तो वो फाइनली एक जो क्रैक है वो एक कट की फॉर्म में आ जाएगा, और वो काफ़ी एक्यूरेट कट परफॉर्म करेगा, ठीक है ना। ऑक्साइड्स हैविंग लो मेल्टिंग पॉइंट देन मेटल मेल्ट आर ब्लोन अवे बाय द force of jet to make a cut. Fast and efficient method of cutting steel to a high degree of accuracy. Torch is different from welding. Torch has a preheat orifice and one central orifice for ऑक्सीजन जेट। प्री हीट ऑरिफिस क्यों होता है कि शुरू में हम उस मटेरियल को हीट करते हैं, यानी प्री हीट करते हैं, उसके बाद एक सेंट्रल ऑरिफिस होता है जहाँ से प्योर ऑक्सीजन निकलता है, और प्योर ऑक्सीजन जो है वो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड्स बनाता है और डिफेक्ट्स क्रिएट करता है। डिफेक्ट्स लीड्स टू द कटिंग ऑफ द मटेरियल, और हमारा जो पार्ट है वो अलग हो जाता है, ठीक है। अब गैस कटिंग के अंदर हमारे पास दो चीज़ें आती है, एक पियर्सिंग आता है, गोइंग आता है। बेसिकली पियर्सिंग और गोइंग में फ़र्क है। फ़र्क ये है कि पियर्सिंग ये है कि अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास ये पार्ट है, इसको मैंने पियर्स करना है, तो पियर्सिंग क्या करेगा, इस पूरे के पूरे पार्ट को दो पार्ट्स में अलहदा कर देगा, ठीक है। गोइंग डज नॉट डू दैट। गोइंग ओनली रिमूव्स सर्टन पार्ट ऑफ द ओरिजिनल पार्ट। अगर मैंने सिर्फ इतने से पोर्शन को रिमूव करना है, जब मैं प्रोसेस कहूँगा उसको कहूँगा गोइंग, ठीक है। इट्स इज बेसिकली टू कट अ ग्रूव इनटू अ स्टील सरफेस एंड इट इज़ यूज्ड टू कट अ होल एट द सेंटर ऑफ द प्लेट और अवे फ्रॉम द एज ऑफ द प्लेट। तो अगर मैंने एक प्लेट को प्रॉपर अलहदा करना है या उसके अंदर प्रॉपर होल करना है जो कि थ्रू होल हो, इट्स नॉट अ ब्लाइंड होल, देन दिस इज पियर्सिंग। लेकिन अगर मैंने सिर्फ उसके अंदर एक ग्रूव क्रिएट करना है या किसी पोर्शन को रिमूव करना है किसी प्लेट में से, देन प्रोसेस इज नोन एज गोइंग, ठीक है। यहाँ पे आपका गैस कटिंग खत्म होता है। सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग वी हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू दिस, so I don't think I have to again tell you what soldering and brazing are. So the lecture end here. I hope you understood. If you have any questions, you can always